Assalamu alaikum students. So time was over, that's why the lecture was also over. Ended too. If you have any problem regarding the previous lecture, you can ask me right now. If anybody has any problem regarding the previous lecture, lecture number 4, that was about connotations, so the student can ask me right now. Otherwise, we will proceed to the next one. The next lecture is collocation. Shall we proceed to the next one? Yes, sir. So here we go. So the next one is collocation. What is collocation? Okay, so let's start collocation. Anybody have any idea about collocation? Collocation probably is the most important, is one of the most important, or I would say the most important thing that we should study. And if you don't study collocation, we can never speak like native speakers. We can never speak with native competence. Remember. And we will not be able to speak English naturally or any language naturally. Natural way mein jo bolna hota hai na, wo collocation ke saath hi hota hai. Without collocation, we will speak unnatural. We will sound unnatural. So does anybody have any idea about collocation? No. So you can share your views, you can share your knowledge with me so that I can understand what knowledge you have and I can rectify your knowledge and I can add more things to your knowledge. Have the habit, make your habit to ask questions. This is very important. Relevant question, not irrelevant. Kisi ko problem to nahi hoti jab when I speak English? No, sir. Okay, so what is collocation? A collocation is what? Two or more words that often go together. Is my voice clear to all of you? Is my voice clear? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Ab aap collocation samajh le kya cheez hoti collocation, and inshallah it will affect you. It will definitely be very, very important. Not only for maine jaise pehle kaha tha, it is not important only for those who study semantics. It is important for everyone. For every person who speaks English, collocation is important for him. So a collocation is two or more words that often go together. Two or more words that often go together. Ab yahi ek problem hai jahan hum aksar logon ko dekhte hain ki phans jate hain ki they don't use correct words. And this is the difference between native and non-native speakers. Native speaker ko itni problem nahi hoti. Why? Because this is his mother tongue. This is his mother tongue. But for non-native, definitely we face problem. Hame problems hoti hai. Why? Because it's not our mother tongue, and that is why we need to match words. Hame uske liye ya to hum bahut zyada practice mein ho. We must have heard native speakers a lot, and we must have a very good listening skills. Otherwise, we have to study, and for this purpose, we have to consult a very good dictionary. And learner's dictionaries are very, very good for them. जो मैं ओपन करता हूँ आपको दिखाता हूँ, दीज आर एक्सलेंट डिक्शनरीज फॉर दिस पर्पस.
So a collocation is two or more words that often go together. These combinations just sound right to native English speakers who use them all the time. On the other hand, the other combination may be unnatural and just sound wrong. Look at the following examples. For example, we can say fast food. This is unnatural. This is natural English. Fast food is natural English. You cannot say quick food. You cannot replace fast with quick. Though both have the same meaning, but they cannot be used because fast matches with good food, but not quick. Similarly, you can say a quick shower. You can't say a fast shower. Fast and quick, they both have similar same meaning. They both are synonyms of each other. But with shower, you have to use quick. Why? Because it is natural. A quick meal is correct, but if you say a fast meal, it's wrong. Fast food to say, but a fast meal is wrong. Why? Because quick collocates with meal, but not fast. Fast ka jod nahi hai. Yani ke simple si Urdu mein main aapko bata dun ki ye jod ko kehte hain. Yani kis word ke saath jod hai, match hai, wo aapne collocation mein dekhna hota hai. Sirf acha wo word noun bhi ho sakta hai, adjective bhi ho sakta hai, verb bhi ho sakta hai, adverb bhi ho sakta hai. Sare jitne bhi parts of speech aapke paas hai, inme maximum aapko usme match karna padta hai. Commit murder होता है, do murder नहीं होता. जैसे अगर हम उर्दू में कहते हैं उसने murder किया, अब ये ना हो कि आप अंग्रेजी में he did murder. No, he committed murder. Commit is a proper word for murder. If you say he did murder, it is wrong. It is unnatural. It is called broken English. It will be called literal translation. ठीक है? So that is why collocation is very important. It beautifies our language. It adds charm to our language and it makes us to speak English like a native speaker. Collocation is observed between lexical items in text. Lexical item means words. Lexical item means words. So collocation is observed between lexical items used in text. It is the relation between individual lexical items and the ones that habitually occur with them in the language. बहुत से words जो habitually occur होते हैं, जैसे table के साथ जाहिर है आपके ज़हन में chair का जिक्र आएगा, ठीक है? टेबल के साथ ज़हन में चेयर का जिक्र आएगा, टेबल के साथ ज़हन में हमारे पास शॉप का जिक्र नहीं आएगा. शॉप बहुत मतलब कि रेयर केसेस में होता है, बट टेबल चेयर दे बोथ आर यूज टुगेदर. सिमिलरली फूड का अगर जिक्र करेंगे तो फूड के साथ आपके पास ज़हन जिक्र यू विल फाइंड यू नो फूड में फ्रूट्स हो गए और दीगर चीज़ें होगी, बट फूड के साथ आपको जो है बुक का जिक्र नहीं मिलेगा. सो वी माइट एक्सपेक्ट बैंक वेयर मनी इज कैप्ट to have a high probability of occurrences with check. Bank ka naam jab zehen mein aayega to check, cashier, account, transfer, ledger, in sab cheezon ka zehen mein zikr aa raha hoga. But a low probability of occurrence with bat, saucepan, apple. Lekin bank ke sath in cheezon ka zikr bahut kam hoga. Lexical items involved in collocations are always to some degree mutually predictable. अच्छा, इनमें बहुत सारे ऐसे होते हैं जो म्यूचुअली प्रिडिक्टेबल होते हैं, हम उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं. बहुत से ऐसे होते हैं जो म्यूचुअली प्रिडिक्टेबल होते हैं, बट देर आर मेनी विच आर नॉट प्रिडिक्टेबल. फॉर देम वी हैव टू कंसल्ट अ वेरी गुड डिक्शनरी एंड विद द हेल्प ऑफ दैट डिक्शनरी वी कैन फाइंड आउट. थोड़ा सा मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस हवाले से. लेट मी टेक यू टू अ डिक्शनरी. रिमेंबर, योर डिक्शनरी दिखाने का मकसद ये नहीं कि आप देखें. यू कैन ऑल्सो यूज देम. दीज आर ऑल अवेलेबल ऑनलाइन. लॉन्गमैन है ये आपके पास, जो इस वक्त मैंने खोला हुआ लॉन्गमैन डिक्शनरी है. Longman and then Oxford Learners Dictionary. मैं इसके लिंक्स भी भेज दूंगा आपको. यू कैन ऑल्सो, इसके अलावा ऑक्सफर्ड कॉलोकेशन डिक्शनरी है. ये एक मखसूस डिक्शनरी है ऑक्सफर्ड वालों की, जो कि सिर्फ कॉलोकेशन ही का बताती है. ठीक है, मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर अगर आप कहता हूँ एक वर्ड है, मैं लिखता हूँ हेल्प. ठीक है, तो ये मुझे यहाँ पर बताएगा हेल्प के साथ कौन कौन से एडजेक्टिव लग रहे हैं. ये सामने पूरी एक लिस्ट आ रही है. कैन यू सी, नजर आ रहा है आप लोगों को? Can you see please? Reply no, me. Sir. Yeah. Yes, तो आप देखिए help के साथ क्या कौन कौन से adjective लग सकते हैं. Big, enormous, great, invaluable, real, substantial, tremendous, valuable. ठीक है, ये adjective लग सकते हैं. और फिर आगे example, you can see the example. You have been a big help. Thanks. It's a great help having you around. This is the first scheme to offer real help to working mothers. अब आप जब इनको ही संभाल करेंगे, so it is called natural English. Generous, direct help, immediate, individual. Teachers have little time to give individual help to students.
एक्सपर्ट स्किल टेक्निकल आउटसाइड फाइनेंशियल लीगल मेडिकल प्रैक्टिकल ये सब फिर बता रहे हैं कि वर्क के साथ हेल्प से पहले कौन सा वर्ब आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो यू कैन यूज अपील फॉर आस्क फॉर बेग फॉर कॉल फॉर स्क्रीम फॉर सीक सेंड फॉर शाउट फॉर समन फिर आगे कुछ एग्जांपल दिए पुलिस आर अपीलिंग फॉर हेल्प इन कैचिंग द किलर्स आई ओपन्ड द विंडो एंड कॉल्ड फॉर हेल्प ये वर्ब फिर ब्रिंग एनलिस्ट फेच फाइंड गेट मींस दीज आर द वर्ब व्हिच यू कैन यूज अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन विद हेल्प फिर बता रहे हैं हेल्प हेल्प प्लस वर्ब कॉम्बिनेशन यहाँ पे आ रहा है तो हेल्प के साथ कौन सा वर्ब लगा सकते हैं तो हेल्प के साथ अराइव का इस्तेमाल कर सकते हैं कम का ही ले इंजर्ड फॉर 4 hours बिफोर हेल्प अराइव्ड अब ये आप कहेंगे बिफोर हेल्प अराइव सो इट इज करेक्ट लेकिन अपनी तरफ से आप अगर कुछ और कह देंगे हेल्प अगर वो चीज कॉलोकेशन में नहीं हुई तो दैट विल बी अननेचुरल तो जब आप ऐसी अंग्रेजी किसी के सामने बोलेंगे तो अगला आप पर हंसेगा अगर वो अंग्रेजी सही जानता होगा नेटिव स्पीकर तो हंसेगा हंसेगा आम बंदा भी हंसेगा बोलेगा यार इसको तुम्हें बोली नहीं आती क्या बोल रहे हैं किसके साथ बोल रहे हैं ठीक है सो हेल्प राइव हेल्प केम इसी तरह से हेल्प के साथ नाउन भी इस्तेमाल होता है हेल्प दैट्स हेल्प लाइन हेल्प लाइक दिस फिर कौन सा प्रीपोजिशन इस्तेमाल करना है वो भी आपको यहाँ बताया जा रहा है फिर फ्रेजेस में कहाँ का हेल्प इस्तेमाल हो रहा है वो भी बताया जा रहा है ये सब हमने इसी तरह इस्तेमाल करना होगा ये सब हेल्प एज अ नाउन है फिर हेल्प एज अ वर्ब के तौर पर उसके पास हमारे पास पूरा ये सारा कॉलोकेशन बता रहा है तो कहने का मतलब ये इट इज नॉट लाइक दिस दैट वी विल यूज सिर्फ हमने ग्रामर सीख लिया और हमने अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया हम बोल रहे हैं हम समझ रहे हैं हमने बहुत अच्छी अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया ऐसा नहीं है बिल्कुल ग्रामर तो फर्स्ट स्टेप है उसके बाद जो एडवांस स्टेप है आपके पास कॉलोकेशन है अगर आप कॉलोकेशन नहीं देखते क्वालिटेटिव मीनिंग नहीं सिमेंटिक सिस्टम कहते हैं ये नहीं देखते देन डेफिनेटली यू विल बी डीप ट्रबल या तो आपने उस माहौल में एक अच्छा वक्त गुजारा हो देन यू कैन स्पीक टू अ ग्रेट एक्सटेंट बेटर बट अदरवाइज इफ यू आर अ if you are an educated person you must know about collocation and also quantitative meanings yes somebody raised their hand koi puchna chah raha tha kuch yes sir can we use junk food instead of fast food अच्छा फूड के वाले से लेट मी शो यू हियर कैन यू सी ऑनलाइन डिक्शनरी राइट नाउ ऑनलाइन नजर आ रहा है नजर नहीं आ रहा नाइस ओके जस्ट वेट वेयर इज इट यस नाउ नाउ इज इट विजिबल यस सर ओके नाउ यू कैन सी हियर फूड व्हाट एडजेक्टिव्स कोलोकेट विद फूड यू कैन सी हियर Delicious, excellent, good, superb, tasty, wonderful, favorite, decent, etiquette, enough, sufficient, ample, basic, everyday, staple food, plain food, simple food, exotic food, specialty, fine, gourmet, quality food, bad, poor, unhealthy, healthy, nourishing, nutritious, proper, the right, wholesome. ठीक है अभी आपके पास सारे हैं इसमें कहीं देखिएगा category wise fast food, junk food, snack food, takeaway food, hot, cold, raw, कच्चे को कहते हैं अनकुक्ड जो अच्छा पका नहीं होता लेफ्ट ओवर बचा हुआ खाना रोटेन जो कल चढ़ रहा है फ्रेश नेचुरल ऑर्गेनिक फ्रोजन कैन टिन प्रोसेस कन्वीनियंस रेडीमेड ये सारे आपके पास है अब इसमें से कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए इट्स अप टू यू शी इज ट्राइंग टू कट डाउन ऑन फैटी फूड्स अवॉइड रिच फूड्स लाइक पेस्ट्रीज ये पूरा आपके पास जो है कॉलोकेट कर रहा है अब आपको जो चीज़ चाहिए आप इसमें उठा लें उसका इस्तेमाल करें इट इज नेचुरल इंग्लिश इट इज Natural English and you are speaking like native speakers. ये चीज़ आपको यहाँ पर आगे भी मिल जाएगी if you want to see it in other dictionary. ये तो खैर collocation की खास dictionary है but sometimes you can also find this in other dictionaries as well. For example, मैं आपको दे रहा हूँ example यहाँ पर can you see Longman dictionary right now? Longman नजर आ रही है आपको? Yes sir. Yeah. अब यहाँ मैंने टाइप किया फूड को ये भी आपको अच्छी खासी इंफॉर्मेशन देगा विद एग्जांपल्स रिमेम्बर कॉलोकेशन डिक्शनरी इज स्पेसिफिक डिक्शनरी फॉर कॉलोकेशन बट दीज डिक्शनरीज गिव इंफॉर्मेशन अबाउट मीनिंग एग्जांपल एंड अदर थिंग्स अब ये देखिए फूड सामने टाइप होकर आ गया फूड में आपके पास क्या दे रहा है काउंटेबल अनकाउंटेबल ये इसके बारे में बता रहा है एंड देन यू कैन सी ओवर हियर द रेस्टोरेंट्स ऑफ गुड फूड दीज आर द एग्जांपल्स यहाँ बता रहा है countable और food is usually countable there was not enough food for everyone uncountable sorry food normally uncountable होता है don't say enough foods wrong हो जाएगा
food is used as a countable noun when talking about particular types of food. ठीक है, आप अगर खास टाइप की बात करेंगे then it becomes countable. तो जैसे आपने कहा the doctor advised her to avoid fatty foods. Fatty foods here means जो मतलब ये के क्या कहेंगे जिससे obesity बढ़ती है एक से ज्यादा आइटम्स खाने की, उसके हवाले से बात करें तो हमने फूड को जमा बना लिया. बटर इज अ हेल्दी फूड. नीचे कॉलोकेशन दे रहे हैं, लिखा हुआ भी आ रहा है कॉलोकेशन. फूड के साथ आप क्या क्या लगा सकते हैं, गुड एक्सीलेंट, द होटल वाज नाइस एंड द फूड वाज रियली गुड, डिलीशियस टेस्टी लगा सकते हैं, फ्रेश लगा सकते हैं, हेल्दी लगा सकते हैं. एंड दे आर ऑल्सो गिविंग यू एग्जाम्पल, नरिशिंग एंड न्यूट्रिश, प्लेन सिंपल फूड माना भी, दे आर ऑल्सो टेलिंग यू द मीनिंग, स्पाइसी फूड, हॉट फूड, कोल्ड फूड, इटालियन, फ्रेंच, चाइनीज और एटसेट्रा का मतलब आप यहाँ पे और नेशनलिटी को ऐड कर सकते हैं, पाकिस्तानी, इंडियन, जापानीज, जो भी हो. एटसेट्रा मीन्स ओपन एंडेड, यानी कि ओपन है ये, आप यहाँ पे और भी नेशनल नेशनैलिटीज को लगा सकते हैं. द रेस्टोरेंट सर्व डिलीशियस इटालियन फूड, एग्जॉटिक फूड, एग्जॉटिक का मतलब क्या है, फैटी फूड्स, साकी फूड्स. फिर यहाँ पे फूड के साथ कौन से वर्ब इस्तेमाल किए जा सकते हैं पहले, ठीक है, आप देखिए कॉलेज के फ्रेजेस उनके क्या क्या है. ब्रिटिश इंग्लिश, ब्रिटिश इंग्लिश आगे लिख रहे हैं कि ये ब्रिटिश में ये इसको ये कहा जाता है. फिर नाउन्स का, ऑल दीज आर कॉलोकेशंस. ओके, सो फिर ये मुख्तलिफ उसके आपके पास थिसॉरस हैं, सिनोनिम्स बता रहे हैं कि फूड, डिश, स्पेशलिटी, डेलिकेसी के सारे इसके साथ किस तरह से एसोसिएट. टाइप्स ऑफ फूड बता रहे हैं जो आप अभी पूछे थे कि सर जंक फूड, तो टाइप्स ऑफ फूड में आपके पास है फास्ट फूड सच एज हैमबर्गर, जंक फूड, जीएम फूड, ऑर्गेनिक फूड, हेल्थ फूड, सुपर, ये सारा आपको बता रहे हैं. आर यू गेटिंग मी? So if you study these things, it will definitely improve your knowledge. It will improve your English to a great extent, especially use. खाली अंग्रेजी बोलना जो है या लिखना, it's not enough. If you don't write accurately, if you don't write correctly or speak correctly, then remember, you'll feel great problems everywhere, whether you are at college, university, or whether you are at your office. तो ये पूरा आपके पास क्या है उसकी details है. Is this clear? तो ये this is in advanced learner dictionary. और इससे पहले जो मैंने आपको बताया था, दैट इज कॉल्ड कॉलोकेशन डिक्शनरी. कॉलोकेशन डिक्शनरी इज स्पेसिफिक डिक्शनरी फॉर ओनली कॉलोकेशन. एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस? सो कॉलोकेशन इज ऑब्जर्व बिटवीन लेक्सिकल आइटम्स. लेक्सिकल आइटम इज वर्ड्स इन द रिलेशन बिटवीन इंडिविजुअल लेक्सिकल आइटम्स एंड द वन दैट हैबिटुअली अकर. So I've told you about this. जैसे money के if you talk about banks or banks, ये सारी चीजें ज़हन में आ रही हैं. While and collocations, ये इसका जवाब तो मेरे ख्याल से आप लोगों को मिल चुका होगा, ठीक है. While and collocations, क्यों हम सीखे collocations? So our language will be more natural and more easily understood. आपकी language ना सिर्फ natural हो जाएगी बल्कि understandable भी हो जाएगी. बहुत आसान, मतलब अगले उसको समझने में बहुत उसको problem नहीं होगी. If you speak with correct collocations, so your language not only will be natural, but it will also be very understandable. It will become understood to everyone. We will have alternative and rich ways of expressing ourselves. यानी कि आपके पास इसका alternate आ जाएगा, और you can express yourself in a very proper manner. यानी कि एक बात करने का एक तरीका होता है ना, you will be able to know that way. And you can express yourself. किसी को persuade करना है, किसी को convince करना है, किसी को और हुक्म चलाना है, so you can do it in a very effective manner. It is easier for our brains to remember and use language in chunks or blocks rather than as single words. और हमारा ज़हन जो है वो अल्फाजों को याद कब रखता है, जब हम उसको blocks में लेते हैं, phrases की सूरत में लेते हैं. अगर आप single word को याद रखने की कोशिश करेंगे तो वो याद नहीं होगा, but when you take them as chunks or as blocks, जैसे मैंने आपसे कहा कि आपने कहा जैसे वर्ड यहाँ पर के ब्यूटीफुल कार, ब्यूटीफुल कार तो आपको याद हो जाएगा, लेकिन सिर्फ आप कहेंगे ब्यूटीफुल तो वो आपको याद नहीं होगा आसानी से. इसी तरह से अगर आपके पास एक फ्रेज है लुक अपॉन, लुक डाउन अपॉन, सो यू कैन यूज रिमेंबर दिस फ्रेज, बट इफ यू ओनली ट्राई टू मेमोराइज लुक, सो इट मे बी क्रिएट प्रॉब्लम फॉर यू. तो जो है चंक्स की सूरत में या ब्लॉक्स की सूरत में लैंग्वेज याद हो जाती है, लेकिन सिंगल वर्ड की सूरत में बहुत मुश्किल होती है. लर्निंग कॉलोकेशन विल हेल्प इन ब्यूटीफाइंग द लैंग्वेज. इफ यू लर्न कॉलोकेशन, इट विल हेल्प ब्यूटीफाई द लैंग्वेज. जो आप बोल रहे हैं उसमें काफ़ी खूबसूरती पैदा हो जाएगी, इट विल डेफिनेटली साउंड वेरी गुड.
how to learn collocations. Now this is a question some people say sir collocation seekhe kaise. Uske baare mein pehle bhi bata chuka hu ki you have to consult dictionary and you have to see how words are used. If you have any problem, agar aapko koi problem nazar aa rahi, so you have to see the usage of that word in the dictionary, and then you should try to remember them. Be aware of collocation and try to recognize them when you see or hear them. Treat collocation as single blocks of language. Think of them as individual blocks or chunks and learn strongly support. Jaise aapke paas hai strongly support, not strongly plus support. Ye mat soche ki strongly plus support aayega. Aapne isko ek chunk ke surat mein padhna hai ki strongly support, yani ki support se pehle strongly lagana hai. When you learn a new word, write down other words that collocate with it. जब आप कोई नया वर्ड सीखते हैं तो उसके साथ आप, मैं मिसाल एक छोटी सी आपको देना चाह रहा हूँ यहाँ पर. एक वर्ड है, बहुत ही सिंपल सा वर्ड है और हम नॉर्मली हमें उसका इतना पता नहीं है. आप लोगों का गालिबन, आई डोंट नो वेदर यू हैव दिस एक्सपीरियंस और नॉट, लेट मी टेल यू हियर. ये सड़क कहाँ जाती है, एक जुमला है, ये सड़क कहाँ जाती है, हाउ कैन यू ट्रांसलेट दिस सेंटेंस. ये सड़क कहाँ जाती है, हाउ कैन वी ट्रांसलेट दिस सेंटेंस, कैन एनीवन टेल मी. सर इसका यही मतलब है ना कि ये सड़क जो है किस शहर की तरफ जाती है या किस गांव की तरफ जाती है. या तो इसका क्या अंग्रेजी में, हाउ विल यू से इन इंग्लिश. कैसे इसको कहेंगे आप, ये सड़क कहाँ जाती है. हरी है, हरी है, व्हाट एवर यू हैव इन योर माइंड से, डजंट मैटर, डोंट वरी. व्हाट एवर यू हैव इन योर माइंड, जिसके जहन में जो है बता दे, डजंट मैटर, डोंट फील शाय. Just waiting for your reply. What do you say? तो ये सड़क कहाँ जाती है, क्या मुश्किल सवाल पूछ लिया क्या, किसी के पास कोई जवाब नहीं है. क्या हम ये कह सकते हैं, where does this road go? Yes, sir. Can we say this sentence? Where does this road go? Where does this road go? Can we say this sentence? Is it correct? क्या इसके बारे में क्या कहेंगे? Where does this road go? Is it correct sentence? No sir, it's not correct. Why? How do you say it's not correct? Sir, ये grammatically तो correct है, लेकिन semantically मेरे ख्याल से तो incorrect है. जी, अब आपने अपने ख्याल का बताया ना, यहाँ पे हम अपने ख्याल की बात नहीं करेंगे, हमने इस word को स्टडी करना है, क्या क्या इसका ये मतलब भी है. नहीं, पहले एक अरसा मैं भी इसको गलत समझ रहा था. व्हेन आई स्टार्टेड टीचिंग इंग्लिश इन 2000, जब मैंने साल 2000 में अंग्रेजी पढ़ाना शुरू की, तो दो चार साल तक मैं भी इसको गलत समझ रहा. बट व्हेन आई स्टडीड कोलोकेशन, आई स्टडीड यू नो सिमेंटिक्स, सो आई रियलाइज दैट देयर आर मेनी थिंग्स वी हैव इन आवर नॉलेज. क्योंकि हमें जो लैंग्वेज सेंटर में पढ़ा रहे होते हैं वो अक्सर उनको कोलोकेशन या सिमेंटिक्स का पता ही नहीं होता. दे आर सिंपल बी कॉम, आई डोंट नो अबाउट नाउ, पहले तो क्या दे ओनली very few of them had this knowledge, so wo in cheezon ko padhate nahi the. And secondly, students did not wait for such things, wo thodi angrezi bol li bas humne angrezi seekh li nikal gaye. Ye advanced cheeze hoti hai. Ab main aapko dikha raha hu how to find this thing, aapko iska pata kaise chalega wo aapko bata raha hu. I am opening dictionary over here, right? Can you see the dictionary? Ab yahan dekhe go aapke samne aa gaya, theek hai. Can you see the word go? ऑक्सफर्ड डिक्शनरीज या अब यहाँ देखिए इसकी कितनी मीनिंग्स है. गो की पहली मीनिंग आपके पास है,
That is very simple. Second meaning is also very simple, to go, to move or travel. Third meaning, to move or travel in a particular way, sahi hai, ye bhi hame pata hai. Fourth meaning, to move in a particular way or while doing something else, ye bhi sahi samajh mein aata hai. Fourth meaning, leave one place in order to reach another. I must be going now, theek hai, samajh mein aata hai. Fifth, sixth meaning hai, to leave a place and do something different. So ye bhi chalo, go on a holiday, go on journey, ye collocation aapke paas saari jo bata rahe na. Go on a journey, tour. Tour, trip, cruise, ये सब collocation है. To go on holiday, to go on vacation. आप भी नहीं कह सकते to go in vacation or to go for vacation. If you say to go for vacation, it is wrong. अच्छा, seventh meaning देते हैं to visit or attend a place. ये भी to go to school, to go to college, university. ये सारे collocation. जितने भी आपके पास bold letters में, they are all collocation. आपने इनको chunks की सूरत में याद करना. Go to the doctors. आपने go to church, go to the gym, go to work, goes to work. Eight meaning, to look at a particular page or website, to go, I'm going on, she went on Facebook. आप ये नहीं कहेंगे she went to Facebook. She went on Facebook ही आपने कहना होगा. ठीक है, ये आपके पास fix है, collocation. And change her relationship status. To find out what the terms mean, go to the glossary. यहाँ पे आपने glossary, जैसे glossary और आखिर में book क्या होती है, glossary, उसके लिए आपने two लगाना होगा. Anyhow, ninth meaning है इसके पास, to leave a place or travel to place. तो यहाँ पे go for something, go for a walk, to be sent or passed somewhere. यहाँ पे ये intransitive है. I want this memo to go to all managers. Time, used to talk about how quickly or slowly time seems to pass. So ये भी intransitive है. Hasn't the time gone quickly? The cruise went very quickly. Disappear, go के एक meaning disappear भी है, to stop existing. जैसे has your headache gone yet? क्या तुम्हारा दर्द, कहते हैं ना, दर्द चला गया. उर्दू में भी कहते हैं क्या दर्द हो गया, खत्म हो गया. तो has your headache gone yet? तो आप यहाँ ये भी कह सकते. Lead, to lead or extend in a particular direction. So where does this road go? आगे सामने. Can you see? Meaning number 13. आवे. Meaning number 13 आपके सामने. Where does this road go? ये सड़क कहाँ जाती है? उर्दू में भी हम कहते हैं ना भाई, ये सड़क कहाँ जाती है. तो वेयर डज दिस रोड गो. द ट्रेल गोज नॉर्थ एट दिस पॉइंट. वॉन्ट अ रोप, मुझे एक रस्सी चाहिए. दैट विल गो फ्रॉम द टॉप विंडो टू द ग्राउंड, जो के टॉप विंडो से ग्राउंड तक जा सके. तो पता चला कि गो का इस्तेमाल है, ये भी गो के एक मीनिंग ये भी है, टू लीड और एक्सटेंड इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन. यानी कहीं लीड करना या किसी एक डायरेक्शन से दूसरी एक डायरेक्शन तक एक्सटेंड करना. जैसे रस्सी के लिए इस्तेमाल की गई है कि ये रस्सी कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाएगी. सो आपने कहा कि दैट विल गो फ्रॉम द टॉप विंडो टू द ग्राउंड, यानी कि ये रस्सी ऊपर से लेकर नीचे तक पहुँच जाएगी. इसके अलावा मैंने कहा कि वेयर डज दिस रोड गो, ये सड़क कहाँ जाती है. वेयर डज दिस बस गो, ये बस कहाँ जाती है. वेयर डज दिस ट्रेन गो, ये ट्रेन कहाँ जाती है. तो हमें पता चला कि वी इफ यू डोंट हैव द नॉलेज सो डजंट मैटर, consult a good dictionary, it will tell you the knowledge. अब आप देखिए 13th meaning है, go की 13th, हमें कितनी meaning ज़्यादा मालूम है, मैं ज़्यादा go की एक आध meaning मानी थी. आपको ये 13th meaning में मिल गया, go का मतलब क्या है, lead करना. फिर 14th meaning भी है go का, 15th meaning भी है, 16th meaning भी है, ठीक है, 17th meaning आपके पास है, 18th meaning to become different particular way, especially a bad way, he is going crazy, he is going mad, he is going insane, ये collocation आपके पास, ठीक है, गो के साथ. 19th meaning है to live or move around in a particular state, he is going naked, he is going barefoot, he is going hungry. 20th meaning क्या है, to spend a period in of time in a particular way, intransitive, they went for 2 weeks without receiving any news. So they went for 2 weeks means they spent 2 weeks. अच्छा, कोई चीज जो है अननोटिस्ड है या रिपोर्ट नहीं की गई तो उसको आप गो से इस्तेमाल करेंगे. पापाज एब्सेंस वेंट अननोटिस्ड, पुलिस आर वरीड दैट मेनी क्राइम्स गो अनरिपोर्टेड, यानी कि बहुत से क्राइम्स जो रिपोर्ट ही नहीं किए जाते तो उसके लिए इस्तेमाल किया गो अनरिपोर्टेड. कस्टमर सर्विस कॉल्स वेंट अनआंसर्ड, वेंट अनआंसर्ड मतलब ये कि उसका कोई जवाब ही नहीं दिया गया. तो आप खुद देखें, यू कैन सी हाउ मेनी मीनिंग्स ऑफ दिस वर्ड गो हैज. और बाकी आप खुद देख लीजिएगा, मैं आपके सामने से गो मशीन के लिए इस्तेमाल हो रहा है. If a machine goes, it works. The clock doesn't go. What makes it go? So if a machine goes, it means it works properly. काम कर रही है. Die.
मरने के लिए भी कहा, पीपल से गो टू अवॉइड से, अगर आप किसी को टैक्स को अवॉइड करना चाहें तो आप कहते गो, यू कांट टेक योर मनी विद यू व्हेन यू गो, व्हेन यू गो मीन्स जब मर जाओगे तो अपने साथ, जब मर जाओगे ना तो अपने साथ पैसे मत नहीं ले जा सकोगे, तो यू कांट टेक मनी विद यू व्हेन यू गो, गो हियर मीन्स डाई मनी. तो यू कैन सी हाउ मेनी मीनिंग टॉयलेट के लिए, टू यूज अ टॉयलेट इन इनफॉर्मल इंग्लिश, डू यू नीड टू गो, बिली आई नीड टू गो, इट मीन्स दैट आई नीड टू यूज टॉयलेट. तो 38 इसके सिंपल मीनिंग्स है, पर ये idioms में इस्तेमाल हो रहा है. यू कैन सी हाउ मेनी idioms आर देयर, ये सारे idioms हैं. फिर उसके बाद phrasal verbs है इसके, ये सब vocabulary में इस्तेमाल हो रही है, they have different meanings. तो इस तरह से अगर आप देखेंगे इस सिंपल वर्ड गो के, सो इट हैज मोर देन 70 और 80 मीनिंग्स. तो इट इज नॉट वन वर्ड देन, इट मीन्स इट दिस वन वर्ड इज 80 वर्ड्स, दिस वन वर्ड इज नॉट वन वर्ड, इट हैज 80 मीनिंग्स. सो इट मीन्स इट हैज, इट इज इक्वल टू 80 वर्ड्स. Is this clear? So you can consult a dictionary. जिससे मैंने आपको ब्लॉक्स बताए, मैंने आपको दिखाया किस तरह से वहां पर ब्लॉक्स में, किस तरह फ्रेजेस की सूरत में, ग्रुप की सूरत में आपने उनको इस तरह से याद करना होगा. सो लर्न कोलोकेशन इन ग्रुप्स. उसके बाद आपके पास टाइप्स ऑफ कोलोकेशन, हमारे पास टाइम चूंकि बहुत कम है इसलिए मैं आपको जल्दी से बताऊँ. टाइप्स ऑफ कोलोकेशन में आपके पास है वर्ब प्लस एडजेक्टिव, ठीक है, जैसे अटरली स्टूपिड, ये अटरली आपके पास क्या है, ये अटरली जो आपके पास एडवर्ब है, साथ में एडजेक्टिव है. रिचली डेकोरेटेड, वी एंटर्ड अ रिचली डेकोरेटेड रूम, रिचली इज एडवर्ब, डेकोरेटेड इज एडजेक्टिव. फुली अवेयर, आर यू फुली अवेयर ऑफ द इंप्लीकेशन ऑफ फुली इज एडजेक्टिव एंड फुली इज एडवर्ब एंड एडजेक्टिव इज अवेयर. तो ये एडवर्ब प्लस एडजेक्टिव का कॉम्बिनेशन आपके पास, एडजेक्टिव प्लस नाउन का कॉम्बिनेशन आपके पास आता है. जैसे हमारे पास द रियल थिंग, जेन्युइन थिंग नहीं कहेंगे, रियल थिंग कहेंगे. द जेन्युइन आर्टिकल होगा, नॉट रियल आर्टिकल होगा. रेगुलर एक्सरसाइज होगा, मेडन वॉयज एक्सक्लूडिंग पेन, एक्सक्रूसिएटिंग पेन, ठीक है. हैवी स्लीपर होता है, हैवी ड्रिंकर होता है, हैवी स्नो होता है, हैवी ट्रैफिक होता है, स्ट्रॉन्ग स्मेल. तो एडजेक्टिव प्लस नाउन का कॉम्बिनेशन होता है, नाउन प्लस नाउन. बहुत सी जगह पर नाउन और नाउन का कॉम्बिनेशन होता है, जैसे आपके पास सीज फायर एग्रीमेंट, बार्स ऑफ सोप हो गया, ग्रामर बुक हो गया, ब्यूटी कॉम्पिटिशन कॉन्टेक्स्ट हो गया, फोन नंबर, वॉल क्लॉक, कंप्यूटर नेटवर्क, कंप्यूटर प्रोग्राम. नाउन प्लस वर्ब, जैसे नाउन के साथ कौन से वर्ब के साथ लगाएंगे, तो द लाइन स्टार्टेड टू रोर, स्नो वॉज फॉलिंग, बॉम्ब वेंट ऑफ, द मशीन रन्स ऑन सोलर पावर, द शॉप ऑफर्स अ लार्ज सिलेक्शन, द शॉप फीचर्स हर ब्यूटी फेडेड एज शी गॉट ओल्डर, उसकी खूबसूरती खत्म होती गई जैसे वो उसकी उम्र बढ़ती गई. नाउन और वर्ब का कॉम्बिनेशन, देन वर्ब प्लस नाउन कॉम्बिनेशन, राइट. दीज आर द कॉम्बिनेशंस विच वी हैव टू कंफर्म, गेट इट कंफर्म फ्रॉम अ डिक्शनरी. कमिट मर्डर, मेकिंग माई बेड, गिव अ प्रेजेंटेशन, कंप्यूटर्स कैन बी नेटवर्क, वी मेड यूज, द ड्रग एक्सर्ट्स, यू कैन ईट मोर फ्रेश फूड्स, फूड के साथ ईट लगता है. वर्ब प्लस एक्सप्रेशन विद प्रेपोजिशन, तो वर्ब के साथ एक्सप्रेशन भी लगते हैं और प्रेपोजिशन भी इस्तेमाल होता है. जैसे रन आउट ऑफ मनी, रन वर्ब है, आउट ऑफ मनी एक्सप्रेशन है प्रेपोजिशन के साथ. फिल्ड विद हॉरर, ब्रश इनटू टीयर्स, ड्राइव एनीबॉडी टू क्राइम, पुट दिस फीलिंग इनटू वर्ड्स, ये पुट वर्ब के साथ एक्सप्रेशन इनटू वर्ड्स लग गया. पुट योरसेल्फ इन माय पोजीशन, देखो ना तुम अपने आपको मेरी जगह रखो तो तुम्हें पता चले. तो पुट योरसेल्फ इन माय पोजीशन, पुट वर्ब योरसेल्फ इन माय पोजीशन या फिर एक्सप्रेशंस एक्सप्रेशन. तो आपने इनको इसी ग्रुप की सूरत में याद रखना होगा और फिर आप अंग्रेजी बोलेंगे तो पता चलेगा आप वाकई यू आर स्पीकिंग इंग्लिश और यू आर राइटिंग इंग्लिश इन अ प्रॉपर मैनर. ब्लो अप, ब्लो इनटू टीयर्स, बर्स्ट इनटू टीयर्स होता है, ब्लो नहीं होगा, ठीक है. अगर आप कहेंगे नहीं यार मैं अपनी मर्जी से लगा रहा हूँ, सो यू आर मेकिंग इट रॉन्ग. तो बर्स्ट इनटू टीयर्स ये कंप्लीट फ्रेज है, बर्स्ट वर्ब है, इनटू टीयर्स जो है ये एक्सप्रेशन है. तो ये मिलकर क्या बन गया, ये कोलोकेट, बर्स्ट इनटू टीयर्स, ब्लो अप इनटू टीयर्स नहीं होगा. वर्ब प्लस एडवर्ब, जैसे आपके सामने वर्ब के साथ कौन से एडवर्ब लगते हैं, फील स्ट्रांगली होगा, फील पावरफुली नहीं होगा, वेब फिनेटिकली होगा, वेब फेवरेशली नहीं होगा, शी प्लेस हर कीज जेंटली होगा, मेरी विस्पर्ड सॉफ्टली होगा, आई वेगली रिमेम्बर. सो वर्ब के साथ कौन सा एडवर्ब लगेगा, ये आप उस वर्ब की कैटेगरी में जाएगा और कोलोकेशन डिक्शनरी में देख लीजिएगा और यू कैन सी इन, यू कैन कंसल्ट नॉर्मल डिक्शनरीज. सिग्निफिकेंस ऑफ कोलोकेशन क्या है कि जैसे मैंने आपको कहा कि नॉलेज ऑफ अप्रोप्रिएट कोलोकेशन इज पार्ट ऑफ द नेटिव स्पीकर्स कॉम्पिटेंस. जो नेटिव स्पीकर होते हैं
तो ये चीज इस पे अबूर होता है बिकॉज दिस इज देयर मदर टंग. सो कोलोकेशन देयरफॉर डिजर्व टू बी अ सेंट्रल पार्ट ऑफ विकेबुलरी लर्निंग. सिंस वी आर नॉट नेटिव स्पीकर दैट इज व्हाई वी हैव टू स्पेंड अ लॉट ऑफ टाइम स्टडीइंग कोलोकेशन एंड वी हैव टू मेक इट थिंग्स करेक्ट. Familiarity with typical collocation in English will make learners to appreciate the humorous or shocking power of unlikely collocation, such as learning collocation is learning typical expression in a language. Yaad rakhiyega native speakers jo hai speakers jo expression ka istemal bahut zyada karte hain, they use phrasal verbs and idioms a lot. Proper acquisition of collocation makes learner competent socially at the level of personal and technical communication, and of course this is something that will make them very good communicator. Collocation is extremely important for every ESL learner. Without knowing our language will sound, without knowing collocation, our language will sound very awkward. Agar hame collocation ka nahi pata to hum bolenge wo to wahi hoga, open the fan ho jayega, switch on, jahan switch on ka istemal karna hoga wahan hum turn on, turn on nal ka kholne ke liye turn on ka istemal karte hain to wahan hum switch on istemal karenge ya open istemal nahi karenge. So this is a कहाँ पर एंड देर आर मेनी थिंग्स विच वी थिंक रॉन्ग वी कंसिडर रॉन्ग बट दे आर नॉट रॉन्ग इन फैक्ट. सो कोलोकेशन विल टेल यू आर डिक्शनरी इज अ ट्रस्टेड एंड रिस्पेक्टेड रिपोजिटरी ऑफ फैक्ट्स अबाउट द लेक्सिकॉन ऑफ अ लैंग्वेज. डिक्शनरी सच एज द कॉलिंस इंग्लिश डिक्शनरी, बीबीसी इंग्लिश डिक्शनरी और ऑक्सफर्ड एडवांस लर्नर, कैम्ब्रिज एडवांस लर्नर, लॉन्गवेन हो गया, दे आर बेस्ड ऑन एक्सटेंसिव नेचुरली अकरिंग डेटा. इसमें आपको नेचुरल एग्जाम्पल्स मिलेंगी, नेटिव स्पीकर के एग्जाम्पल्स मिलेंगी विच आर वेरी गुड फॉर आर इंग्लिश language. Thank you very much. Any question? You have only 2 minutes. किसी को और कोई सवाल पूछना हो तो सिर्फ 2 मिनट आप लोगों के पास रह गए. You can ask me. Yes. If you have any question, you can ask me. You have only 2 minutes. Today we have discussed collocation. In the previous class, we discussed connotations. I will upload these both videos, or इसमें एक और वीडियो भी जो है रिकॉर्ड करूंगा, and I will send you that video. But before that video, I will tell you the topic of that video. That is also very interesting. Inshallah, maybe in 2 days I will do it. इसे रात को अपलोड करूंगा यूट्यूब पर और इसका लिंक आपको भेजूंगा. काइंडली इसको आप यूट्यूब से देख लीजिएगा बिकॉज वीडियो इज हैवी, तो ये व्हाट्सएप में आ नहीं सकेगी. और इफ़ आई डू सेंड इट टू व्हाट्सएप तो इट विल टेक मच स्पेस और आप लोगों की फोन मेमोरी भी बढ़ जाएगा. एंड व्हाट्सएप डजंट एक्सेप्ट सच हैवी वीडियोज. यस, एनी क्वेश्चन? Is collocation clear to all of you? No, sir. Even then, if you have any problem, so you can ask me in the next class. अगर किसी कोई सवाल है तो कोई problem हो, so that student can ask me in the next class. Okay. So with this, I conclude. I end this session. See you, inshallah, next week. Allah Hafiz.